शामिल हो जाता है तो वो जहर उसका सर में चढ़ सकता है। तो पैर में नहीं बांधिएगा, ये जांग में बांध देना। तो जांग में जब बांधिएगा तो जरा टाइट खेल तमाशा का काम करते आया है। जय हिंद दोस्तों, अपनारा देखें तस्लिमुद्दीन सैनिक मास्टर यूट्यूब चैनल। तो आज के हमार ओस्ताद के हमें काछे पे तो हमार ओस्ताद आज के बासिर सुर सुनब और किचुक्षण पर किछु सचेतनमूलक कथा बोलबे। अपनारा फार्ष्ट टू लास्ट अब्दि भिडियो देखते थकूँ, भलो लगले शेयर कर देवें। एक शेयर ही एक सापर प्राणी मान जीवर प्राण बाचबे। तो सचेतनमूलक कथा सुनुन अपनारा। ऐसा सांप किसी का घर में अगर ढुक जाए तो आप लोग से ही बात में हम तब बोलते हैं कि सांप को लाठी से मत मारिएगा, क्योंकि इस दुनिया में जीने का सबका हक है। जियो और जीने दो, इस दुनिया में सबको जीने दो, अपना आप से भी जियो। और किसी का घर में अगर ऐसा सांप अगर ढुक जाए तो सांप को लाठी से मत मारिएगा, उसको आघात मत करिएगा, उससे करीब रहिएगा नहीं, उसको उससे दूर रहिएगा और सांप को पकड़ने का कोशिश मत करिएगा, क्योंकि सांप ऐसा चीज है जो अपना बाप को भी नहीं चीनेगा। कितना आदमी कितना सपेड़ा सांप काट के मर गया है। तो किसी का घर में अगर ऐसा सांप भूख जाए तो लाठी से मत मारिएगा। इनका नंबर दिया हुआ है, आसपास में है, इसको कॉल करिएगा, आके आपका घर से सांप को निकाल के लेके चले जाएगा। और ये जो इतना यहाँ से आपका वहां घर में जाएगा, इसका जो तेल खर्चा है, पॉकेट खर्चा जो है, हाँ, अपना हिसाब से उसको भी दे दीजिएगा। हाँ, मगर यही बोलेंगे जो सांप को मत मारिएगा, दुनिया में जीने का सबका हक है। और आपको यही बोलूंगा, हमने सबको जो चांस थोड़ा सा जरा पलक उठा के जरा देखिए, जो आज हमने ये बात जो आप लोग के सामने हमने रखे हैं, जरा हम पर ध्यान दीजिएगा ताकि हम सबका मदद कर सके, सबका करीब में हम आ सके। और कोई आदमी अगर बुला ले हमको, रात हो या दिन हो, हम उसका घर में जाएंगे, हम उसका मदद करेंगे। तो ठीक है बंधुरा, ये हमार उस्ताद कथा गुला बोल लो, एक तो ध्यान दिए सुन। तो कथा गुला मने रखबेन, ये की कथा गुला बोल लो, ये सब धरनेर साप जदि कारो बाड़ीते ढुके थाके क्यों मारबेन ना। और ये सब साप কাউকে কেটে দিলে আমরা জানি যে মানুষটা মারা যায়, কিন্তু এর যে একটা ভারসাম্য ক্ষমতা আছে, উপকার, এই জিনিসটা আমরা জানি না বেশিরভাগই। এইসব ধরনের সাপ যদি কাউকে কেটে থাকে কেউ মারবেন না, আর ডাইরেক্ট হসপিটালে যাবেন, কোনো ওঝা টোঝার চক্করে থাকবেন না। আর সেখানে গেলেই আপনারা
পরিষেবা পাবেন আর ওখানে অ্যান্টিভেনম দিবে যা কিছু করতে লাগে করবে সরকার কোনো ওজার কাছে গেলে হয়তো জীবনটা নষ্ট হয়ে যাবে তো ইনি হচ্ছে আমার গুরু ওস্তাদ ইনি আমাকে সাপ ধরা শিখিয়েছে শিখাবার পরে আমি শিলিগুড়ি মোড়ে গৌতম তান্ত্রিয়া নামে একজন অফিসার আছে ওখানে আমি যোগাযোগ করলাম সেই স্যার আমাকে একটি লাইসেন্স করে দেয় সেই লাইসেন্স ভুক্ত হিসাবে আমি পুরো উত্তর দিনাজপুরে সাপ ধরি ছাড়ি কিংবা আমি রায়গঞ্জে কুলি ফরেস্টেও সাপ নিয়ে যাই ওখানেও নিয়ে যাই ছাড়ি আমার পার্সোনাল জঙ্গল রয়েছে ওখানেও ছাড়ি তো আর কিছু বেশি কথা বলবো না আমার গুরু ওস্তাদ কিছু সচেতনমূলক কথা বলবে যে সাপ ধরে রাখলে কী হয় সাপ কাটলে কী হয় সাপের খেল দেখালে কী হয় সাপুরেরা কী জিনিসটা করে ওই জিনিসটা ভুলটা আজকে আমার ওস্তাদ ভাঙে দেবে বলেন স্যার আমার কাছে যে কোনো একটা আশা নিয়ে এসছে তো ইনার বাড়ি হচ্ছে শামসি মালদা ডিস্ট্রিক্ট তো ইনি আগে খুব সাপ ধরতো সাপ খেল দেখাতো তো আমি এখন যে আমার গুরুকে দিয়ে না করেছি যে সাপ খেলা দেখালে বেআইনি সাপের গালি কাটলে বেআইনি সাপের বিষদাঁত তুলে দিলে বেআইনি তো আমার গুরু নয় মাস থেকে এগুলো করেনি তো আমার কাছে গুরু আমার কাছে একটা নিবেদন নিয়ে আসছে যে আমি তো সাপ খেল দেখাই না আগে আমার সাপ খেলা দেখেই আমার সংসার চলতো তোমার কথা মতো এখন আমি বন্ধ করে দিয়েছি তো এখনও আমাকে সাপ ধরতে ডাকে মানুষ কিন্তু ডাকে এই কারণে যে তুমি তো শিখেছো আমার বাড়ি থেকে সাপটা বার করে দাও জঙ্গলে নিয়ে যা ছেড়ে দাও তো তবু আমি বলি গুরুকে যে আমার সঙ্গে গেলে ভালো হয় কিংবা কেউ যদি ধরতে বলে তুমি তো খেল দেখাচ্ছ না ধরার সঙ্গে সঙ্গে তুমি কারো কাছ থেকে চার ইঞ্জি বা স্যার আমার বলেছে 200 টাকা তেল খরচা নিবা 200 হোক 300 হোক দেয় মানুষ না করে না তো আমি বলছি দক্ষিণ দিনাজপুরের ডিস্ট্রিক্টের মানুষকে যে কোনো স্যার অফিসার হোক তাদেরকে অনুরোধ করি যেন ওই হাসিবুর রহমানকে আমার মতো একটা লাইসেন্স করা দেওয়া হোক কেননা ওর পকেটে যদি একটা যে কোনো সরকারি লাইসেন্স থাকে সাপটা ধরার সাহস পাবে কোনো পুলিশের গাড়ি সবাইকে সাহায্য করবে হ্যাঁ সবাইকে সাহায্য করবে আর কোনো পুলিশ প্রশাসন যদি ধরে তাহলে ওর ওটা ডকুমেন্টস থাকবে তো এখন ওনার অভিযোগটা উনিই বলবে কী কী মনে ক্ষোভ রয়েছে আর সাপ ধরলে সাপ ছাড়লে সাপের গালি কাটলে কী হয় আর সাপ প্রাণীটা উপকার কী অপকার সিদ্ধ সেই সব ধরনের কথাগুলো বলবে কিছু বলুন তাহলে মুসলমানকে আসসালাম আলাইকুম হিন্দুকে নমস্কার আমার বাঙালি জন্ম আমি আগে সাপ খেলা করতাম তাহলে আমার বলার কথাটা হচ্ছে যেন আমি হিন্দি দিয়ে কথাটা বললে যেন এই ভিডিওটা সবার আগে সবার কাছে যেতে পারে তো আমি আপনাদেরকে কিছু হিন্দি দিয়ে কিছুটা শব্দ আপনাদের আগে আমি রাখছি কথাটা বুঝবেন কথাটা দিমাগে লাগাবেন সাপ ইয়ে যে সাপ হ্যাঁ সাপ এসা চিজ হো ইয়ে সাপ কিছু কো নেই চিনেগে আগে ইসকা উপর মে আগে কিসি কা পের পড় যায় তো ইয়ে এসা হ্যাঁ উসকো ডস লেতা আর ডসনে কে বাদ উসকা পুরা বদন মে জহর ফেল যাতা আর ও আদমি আগে সহি টাইম মে সহি জগা মে না পৌঁছে তো উস আদমি কা জান ভি যা সকতা হ্যাঁ তো মে আপ লোক সে হি বোলুঙ্গা আগর কবি কিসি কো আগে সাপ কাট লে তো কই ওঝা কা চক্কর মে কই মাহাত কা চক্কর মে কই জড়ি বুটি কা চক্কর মে মত রহিয়েগা ডাইরেক্ট হাসপাতাল মে যাইয়েগা আর ওহাঁ পর যাকে আপকো সাপ কা নাম ভি বতানা নেই পড়েগা ও লোক খুদ চেক করকে আপকো সহি ইলাজ আপকো কর দেগা আর আপকা জান বচেগা অ্যান্টিভেনম আর কবি ভি আগর কোই আদমি আগর মাঠ মে হ্যাঁ বাদ মে হ্যাঁ আকেলে হ্যাঁ আগর আপকো সাপ ডস লিয়া হ্যাঁ তো আপ ঘবড়াইয়েগা মত ঘবড়ানা নহীঁ জো হম মর যায়েঙ্গে কুছ হিম্মত রখনা और अपने आप बचने के लिए कोई चांस करना तो चांस क्या है हम आपको बता दे रहे हैं जरा दिमाग में लगाइएगा हमारी बात को क्योंकि सांप जो है ज्यादा आदमी का हाथ पैर में ज्यादा डसता है सांप आदमी का पीठ में पेट में और सर में नहीं काटता है जल्दी ज्यादा हाथ पैर में काटता है तो सांप अगर कभी अगर किसी को काट ले तो बचने का क्या रास्ता है हम आप लोग को बताते हैं जरा बात को आप लोग सुनिएगा हाँ देखो हम जो आपका सामने ये खोल दिए ये हुआ जहरीला इसका नाम हम लोग हिंदी भाषा में कहते हैं दुद्दी गोहमन और बांग्ला कथा ये सापेर नाम तो बोला जाए गोहमा
इंग्रेजी तक बोले स्पिटल कोबरा, बांग्ला बोले दूध घोरिस, हिंदी तक बोले नागराज। तो ये सांप जो है पूरा जहरीला है और ये सांप जो है आदमी का घर में भी ढुक जाता है और आदमी का घर में ढुक जाने से ये आदमी पर क्षति करता है, जानवर पर क्षति करता है और इसको जब भूख लगता है तो ये मुर्गी का अंडा, मुर्गी का बच्चा, कबूतर का बच्चा ये सब खा लेता है। मगर ऐसा सांप अगर कभी किसी को काट ले तो हम आप लोग को बताते हैं, अगर पैर में काट ले तो पहले जान बचने के लिए एक दिमाग इस्तेमाल करना। अगर ये आपको पैर में काट लिया है तो जल्दीबाजी लेट मत करिएगा और किसी का बात नहीं सुनिएगा। अगर पैर में सांप काट लिया है तो सबसे पहले आप बंधन बांध देना, रस्सी से विष को थमा देना। तो रस्सी को कहाँ बांधने से विष आटक होगा वो भी हम आपको बता देते हैं। अगर ऐसा सांप बोला, ऐसा जहरीला सांप अगर आपको मान के चलो अगर यहाँ पर डस लिया है, अगर ये पैर में काट लिया है तो ये जो घुटना है ये घुटना का नीचे मत बांधिएगा। यहाँ पर हर आदमी का दो हड्डी का ज्वाइंट है, यहाँ नहीं बांधना। अगर पैर में सांप काट लिया है, अगर आपके साथ में कोई नहीं है, आप अकेले हैं, आपके साथ कोई नहीं है, आप घबराओ मत। अगर आपके पास में अगर कोई रस्सी नहीं है, कोई दोड़ी नहीं है, आपका गला में गमछा है, कमीज है, उसको फाड़ो जान बचाने के लिए। ये जो जांग कहता है यहाँ पर अपना हाथ से अपना ताकत लगा के जरा टाइट से बांध दो। कुछ तकलीफ होगा मगर वो इंसान कुछ देर बचेगा, उसको टाइम मिलेगा सही जगह में जाने का, उसको टाइम मिलेगा। अगर इसको आप नहीं बांधिएगा तो ये 20 बलेट में जो है वो जब शामिल हो जाता है तो वो जहर उसका सर में चढ़ सकता है। तो पैर में नहीं बांधिएगा, ये जांग में बांध देना। तो जांग में जब बांधिएगा तो जरा टाइट से बांधिएगा, कुछ तकलीफ होगा मगर आदमी का जान बचेगा। और इसको बांध कर आप सही जगह में जाओ, कोई उस्ताद का चक्कर में, कोई गुनी का चक्कर में आप मत रहिएगा। अगर ऐसा सांप काट लिया है तो जांग में बांध देना, अगर हाथ में काट लिया है तो यहाँ नहीं बांधना, उसको यहाँ पर बांध देना और बांधकर सही जगह में लेकर जाइएगा, आपका जान बचेगा। अस्पताल में जाइएगा, कोई गुनी का चक्कर में, कोई महात का चक्कर में और कोई ओझा का चक्कर में, जड़ी बूटी का चक्कर में आप मत रहना। और आप लोग से यही गुजारिश है, क्योंकि हम लोग का बाप दादा खेल तमाशा का काम करते आया है और मैं भी कुछ दिन तक सांप का खेला करता था। आज मैंने यहाँ पर पहुँचा हूँ, एक निडाल गांव है, मैंने यहाँ पर शादी किया। शादी करने के बावजूद इस गांव का एक आदमी हमको कुछ तकलीफ सुनाया, कुछ बात सुनाया, जो अगर हमारे देश में अगर आदमी को सांप काट ले और घर में अगर सांप भूख जाए तो उसका मदद हम कैसे कर सकेंगे जरा हमको बताइए। तो इसका नाम है तस्लीम, इसको मैंने सिखाया है और इसको मैं जो विद्या दिया हूँ आज ऊपर वाला का दुआ से, आज मेरे से बहुत ऊपर में है ये और इनका बहुत नीचे हूँ मैं। तो हमसे यही गुजारिश है आप लोग से, जो हम तो सांप का खेला नहीं करते हैं, सांप का खेला इसने हमको मना किया, मैंने छोड़ दिया। मैं अभी मदारी का खेला करता हूँ, जादू मैजिक का खेला करता हूँ, मैजिकशन का खेला करता हूँ। और आप लोग से यही गुजारिश है, जो हम लोग भी गरीब आदमी हैं, कुछ सरकार जरा हम लोग पर आप जरा कुछ मदद करिए, बस हमारा यही बात है। अगर आपको दिल में रहम लगे, माया लगे तो जरा हमके हमारा ऊपर में आप जरा ध्यान दीजिएगा। बोलो कुछ बोलो आप। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।